हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज जो आपने मेरे इंट्रो से पहले जो आपने देखा था वो एक क्लिप, वो मैंने कैसे बनाई है ये मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो आज की ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और आप सभी मेरे भाई बहनों को आज की रक्षाबंधन की बहुत बड़ी कामनाएं हैं। और जो आज का वीडियो है वो मैंने इसलिए बनाया कि जो ग्रीन स्क्रीन इफेक्ट होता है उसको भी मैंने दिखाया है, वो भी एक एंड्रॉयड डिवाइस से, हाँ मोबाइल से, लैपटॉप या कंप्यूटर से, कोई भी सॉफ्टवेयर से ये कर सकता है। लेकिन आज मैं इसे मोबाइल से दिखाने वाला हूँ कि आप अपने घर में बारिश कैसे करवा सकते हैं। तो इसके लिए बस आपको दो चीज़ों की ज़रूरत होगी। एक आपकी कोई तो होना चाहिए ना मॉडल, जैसे मैंने आपको वीडियो के क्लिप में दिखाया था, और एक आपका स्मार्टफोन जिसमें एक ऐप होनी चाहिए काइन मास्टर। आप प्ले स्टोर पर ये फ्री है, लेकिन अगर आपको वाटरमार्क नहीं चाहिए तो फिर आपको पेड वर्जन लेना पड़ेगा। लेकिन मैं पेड वर्जन सिर्फ एक काम के लिए नहीं बोल रहा हूँ। आप चाहे तो YouTube पर सर्च कर सकते हो किसी भी एपीके के लिए, तो वो भी आपके लिए चल जाएगा। इसलिए मैं बोल देता हूँ ये ऐप थोड़ा सा महंगा है प्रो वर्जन यूज करने के लिए, तो इसलिए मैं प्रेफर करूँगा कि आप फ्री वाला ही इस्तेमाल कर लीजिए। तो मैं अभी आपको ले जाता हूँ अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। हाँ दोस्तों, हम अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर आ चुके हैं और आपको मैं आपको डेमो दिखाता हूँ कि आपको कैसी वीडियो मिल जाएगी पूरे एडिटिंग के साथ, जो आपने फर्स्ट पहले दिखी थी। इसे हम एक बार फिर से देख लेंगे। तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा पूरा स्क्रीन के ऊपर कि ये वीडियो किस तरह से दिखनी है। तो ये मैं इसे अभी के लिए डिलीट कर देता हूँ वीडियो को। आपको काइन मास्टर में आने के बाद मीडिया पर क्लिक कर देना है। मीडिया पर क्लिक कर देने के बाद आपने जो वीडियो रिकॉर्ड की थी उसको सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको देखिए इस तरह से एक वीडियो सिलेक्ट कर देनी है। इसमें आप देख सकते हैं कोई भी इफ़ेक्ट नहीं है। इसमें मैंने ऐसे ही एक्टिंग करके ये वीडियो बनाई थी। तो इसके बाद हमें क्या करना है, एक आपको लेयर पे क्लिक कर देना है, मीडिया पर क्लिक कर देना है, उसके बाद नीचे आ जाना है, अपनी वीडियो को सिलेक्ट कर देना है। ये आप पूरे स्क्रीन पर फैला दीजिए, टिक पर क्लिक कर दीजिए, एक बार प्ले करके देख लीजिए। ये देखिए ये वीडियो असल में ऐसी है। अभी मैं फिर ग्रीन स्क्रीन के ऊपर प्रेस कर देता हूँ, क्रोमा की के ऊपर। क्रोमा की के ऊपर इस्तेमाल करने के बाद ये देखिए ये वीडियो कुछ इस तरह से दिखने लगेगी आप लोगों को। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, प्ले करके देख लीजिए। ये देखिए वीडियो ऐसी दिख रही है। ये जो ड्रॉप्स है और इसमें थोड़ा ग्रीन इफेक्ट आ रहा होगा आपके लिए, तो इसे आप ठीक कर दीजिए। फिर आप इसे अच्छी तरह से ट्रिम करके पूरी तरह से देखने के बाद, अभी मैं ये डेमो कर रहा हूँ इसलिए मैं इसे ठीक तरह से नहीं हो रहा शायद। तो इसके बाद आपको क्या करना होगा कि लेयर पे जाना है, फिर से मीडिया पर, इस बार आपको बैकग्राउंड में जाना है जो डिफ़ॉल्ट मिलेंगे आपको। तो इसे पूरी स्क्रीन के ऊपर फैलाना है, इसे ऊपर ड्रैग करवाना है और ड्रैग करने के बाद आपको जितना चाहिए उतनी हाइट पर इसे लगा लेना है। फिर इसका डुप्लीकेट, हाँ तो दोस्तों, इसे अपने तरीके से एडजस्ट करने के बाद आप यहाँ पर उसी के ऊपर क्लिक करने के बाद 3 डॉट्स के ऊपर क्लिक कर दीजिए, डुप्लीकेट के ऊपर क्लिक कर दीजिए। फिर सेकंड आपका जो बैकग्राउंड आएगा उस पर आप क्लिक कर दीजिए और जितना ऊपर लिया है सेम उतना ही ले लेना है। तो मैं अभी ऐसे ही ले लेता हूँ। आपको इसे ध्यान से एडिट कर देना है। फिर आपको क्या करना है, इसे पूरे आगे तक स्प्रेड कर देना है। देख ले यहाँ पर भी सेकेंड वाला भी आपको पूरा कर देना है। फिर आप एक बार इसे प्ले करके देख लीजिए
कि ये कैसा बना है। आपको इसे बार बार चेक करते रहना होगा अगर आपको कुछ मिस्टेक हो गया तो। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, ये देखिए ये थोड़ा पीछे हो गया है, तो इसे मैं थोड़ा और आगे बढ़ा लेता हूँ। तो इसके बाद आपको क्या करना है कि अपनी जो क्लिप है उस पर क्लिक कर देना है, कलर फिल्टर के ऊपर जाना है। यहाँ पर मैं थर्ड वाला सिलेक्ट कर रहा हूँ। इससे देखिए आपको बहुत अच्छा वाला इफ़ेक्ट आ रहा है। और यहाँ पर ये सिलेक्ट करने के बाद ये देखिए आपकी वीडियो ठीक वैसे ही रेडी हो गई है। तो उसी तरह से आपको ये वीडियो बनानी है। तो अगर आपको सेव करने के लिए यहाँ पर शेयर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, सेव टू गैलरी क्लिक कर देना है। अगर आपको फुल HD में सिलेक्ट करना है तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं, HD में करना है तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर दिया है, तो मैं फिर से सिलेक्ट नहीं करूँगा। और अगर आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप मेरे बाकी के वीडियोस भी देखते रहे।